ध्यान तो सुन चिंटू हर में जा रहे अंदर बक्सा चुरान। हर तू ही खड़ा रहो, ध्यान रखिए अगर कोई आया ना बिल्ली की आवाज काट दे हम समझ जागे। बिल्ली की कहा तुझे, सुअर की नहीं। भाई यार तू कैसी भी काट दे हम समझ जागे। ठीक है। हाँ भाई चल। क्या रडा रहा क्यों? अरे वो तो मैं चेक कर रहा था। चेक कर रहा था? यो ड्रामा डूमा तो करे ना यहाँ। ये मेरी बात सुन, हम जा रहे हैं अंदर और तू कैसी भी आवाज काट दिया हम समझ जागे, ठीक है? ठीक है। हाँ भाई। अरे कैसे खड़ा? अपनी टांगों पर खड़ा। मेरा मतलब यहाँ क्यों खड़ा? क्यों कहीं तेरी माँ जमीन दहेज में लेकर आई थी। अच्छा कानून के साथ मजाक करता है। अच्छा तो तेरा नाम कानून है? बा नाम तो मेरा भल्ला है, भल्ला। सुन बे दल्ले, मेरा मतलब भल्ले अपना काम कर। अब पुलिस वाला हूँ, पुलिस वाला। अंदर जेल में डाल के ना आदमी लोग सजना पे तशरीफ पे ऐसा बजेगा 10 बाई 10 की दुकान का मॉडल चेंज हो जाएगा। तेरी साले की फालतू बोल रहा, सिर्फ और दूंगा। मैं क्या कर रहा? पुलिस वाला बिना बात का रोब दिखा रहा। अरे इसकी माँ का सुतली बम मारू, तू भौंका क्यों नहीं? भोगना ये तो काटने को तैयार है। तो मैं तीनों को सारा जेल में डाल लूंगा। नाम बताओ अपने अपने। मेरा नाम चिंटू। मेरा नाम कस्तूरी। अरे मेरा नाम है टीटला। बक्से में क्या है? गु है, खावेगा। Run. आओ ठाकुर, ले आए बक्सा। हाँ जी बहुत मुश्किल तो चुरा ले आए। भाई अगर कोई दिक्कत ना हो एक सिगरेट पी लूं। हमें क्या दिक्कत होती, माई तरफ तो तू गु खा। जिनने इसका नाम रखा था ना, अगर मुझे फंस गया गला घोट दूंगा उसका। ला बक्सा तो दे दो। पहले तो बाकी के पैसे 80,000 बक्सा मिलेगा बाद में। 20 बीघे जमीन है, मारे कहीं बिगाड़ दो पता नहीं लगने का। वाह बेटे वाह, मौज कर दे। डायलॉग वो भी 3 इडियट्स का। हीरो तो हमें वीडियो का डायलॉग तुम्हारा।